He's Jehovah too much. He's El Shaddai, El Kippur, Jehovah Tsikinu. That's his name. Just lift his, just worship him, just praise him. Shanta para sempre de me bajo cinematica. Risco prete le manto copele. Come on, let him hear your voice this morning. Manto copele, shaita capele, de solama. You are holy. Holy. Are you Lord God, Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Hey, saying you are holy, Lamb. Holy. Come on, worship the King of Glory. Are you Lord God, Almighty? Standing on is holy. He's a holy God.
So right now, when you lift your hands, remember, he gave you those hands. The hands are for him. The feet are for him. Our eyes are for him. Our lives are for him. He paid the price that no man could pay. He died a criminal's death that we were supposed to die. His name is Yahweh. Because you are him. And you're moving in this place. And I worship you. I worship you. God, you are here. Not a natural Pradesh. Moving in the crowd. And I worship you. Let's go. Let's go. And I worship you. Can we call it the wind making up? Somebody say, you are here. Fear of the world, the promise keeper, light in the dark days, my God, that is who you are. Way maker, fear of the world, promise keeper, light in the dark days, my God, that is who you are. Waymaker, fear of the world, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, fear of the world, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Yes. Jealous, because the way you are praising Jesus,
It's like you're a bit jealous. When you're in the presence of the Lord, the Bible says where the Spirit of the Lord is, there is liberty. So don't walk into the church like somebody has arrested you. Walk in the church like somebody has made you free. Walk in the church like a king. Walk in the church like royalty. Hey, hey, hey. Jesus, we worship. Jesus, we pray. Take this moment to recognize the set man of the house, Pastor Sajet Thomas. I love that. Keep that going. Man of God, thank you for the opportunity to come and worship God with you in here in Arunachal Pradesh. You know, I was actually destined just to be in Nagaland, but in God's divine plan, in his divine configuration, he knew that I'll be here this morning, praise and worshiping God with his people. Mama Nana, how are you? Oh, I love you. Thank you. Saita kapala kabriya da tebele vai. Hey, hey. Saita mana na makila braita. Hey, ah. Kete mama kafani da kapela kaida. Hey, hey. Saita kama mama. Kete lebele. Saita kete mina. Mina mai na na na. And you know, God is so faithful. When we were praying with my wife over 5 years ago, crying in prayer, praying in the Holy Ghost, we said, Lord, what is the burden in your heart? What is the burden? Put it on us. Then he said to us, my son, India, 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 for Jesus, India, Holy Ghost, India, salvation, India, deliverance, India. Opportunity to recognize the general in our midst. When I saw the poster, so I thought I was dreaming. I said, no, this can't be the man of God. No, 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 maybe it's another one from another city. Then I found myself, me, humble me, standing amongst giants. When you find yourself amongst giants, it means God is doing something around your neighborhood. Man of God, I honor you, I celebrate you. Thank you for the impact you have made around the globe. I remember when you hosted Pastor Benny Hinn. I've had the privilege to be with the man of God. I consider you, sir, a general. And we are praying for you. More strength, more grace for the journey, more faith in the name of Jesus, more churches in the name of Jesus, increase, increase in abundance and overflow in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hey, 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 hey. I peeped into your Instagram. Then I saw something that moved me. You had your dad there, and you put legend. And then you had you,
and you put what? Legacy. And then I saw the Instagram. He's always honoring his father. So you're a blessing. Thank you so much. Thank you. The gospel is in good hands, in mighty hands, in anointed hands, in young hands. He's young, but he's anointed. He's young, but he's full of the Holy Ghost. He's young and he's strong. In the name of Jesus, hey, oh, hey. Santa Capella Mamu Shalemana Shalama Kola Yaya Yaya Shita Tujemana Namana Nana Nana. How many minutes? One more? Then I can disappear. Hallelujah. Now some of you are wondering, what are we singing? Brothers and sisters, esteemed pastors and leaders, all protocols observed. When you get before heaven, you're not an apostle there. When you get to heaven, there's no prophet there. You are amazed at the splendor. You are amazed at the glory. You are amazed at the beauty of God Almighty. So right now, this is just a dress rehearsal for what it's going to be like in heaven. I can't wait for the session so I can give you the word that God gave me. Hallelujah. I feel like there's firepower. Okay, can you feel something? Oh. You know, I'm a father of two kids. But one thing that my man of God taught me, Pastor Chris, he said, when you have the Holy Ghost, you age backwards. You don't believe me? The Bible says, for the same spirit that raised Jesus from the dead, he says, it will quicken, it will revitalize your mortal body. Agelessness. You know, they see me, my daughter is 14. We walk together, they say, my daughter is my sister. I say, that's the Holy Ghost, my girl. That's the power of the Holy Ghost. There is firepower in the house here. There's a strong anointing in the house here. There's a glory in the house here. Yeah. Where are the young people? Where are the young people? Ikebaya. Santa Kapila Liagamo. Are you ready now? For there is fire power moving in this place. There's a strong anointing breaking every chain. Holy Ghost power, miracle working power, yeah, life transforming power in this place, in this place. Let's go. Strong anointing, yeah. There's a strong anointing breaking every chain. Holy Ghost power, Holy Ghost power, miracle working power, yeah. Life transforming, life transforming power in this place, in this place, yeah, in this place. There is fire power, there is fire power doing in this place. There's a strong anointing. There's a strong anointing breaking every chain. Wow! Said Holy Ghost power, miracle working power, yeah. Life transforming, life transforming power in this place, in this place, yeah. In this place. I see the lame man walking, walking. Blind I see it, but he's working. See the lame man walking, walking, and I see, what he is working. Yeah. Where the spirit is, there is liberty. Where the spirit is, there is joy. Where the spirit is, there is liberty. Where the spirit is, there is joy. Fire, fire, power, moving in this place. Shut up, company, up, let it get a strong anointing. Breaking every chain. All the chains are broken. Holy Ghost
walking power. Yeah. Righteous woman. Righteous walking power. In this place, in this place. Go. Holy go, oh, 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 she's in this place. Holy go, oh, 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 she's in this place. I can hear you, I can hear you, say! Holy Ghost, Ghost in this place. I can feel His presence here tonight. Holy Ghost, Ghost in this place. Prophet Noel, come on! Hold on! Hold on! Hold on! So this minister, he reached out to me, how many years ago? 7 years ago, while we are praying, God is touching him with the music. Brothers and sisters, the truth about it is, when you are in the kingdom of God, you don't have a problem. I know you're struggling with that, just for another meeting. So he reached out. He's been sending me messages. I don't respond to Facebook. He sends messages, messages, messages. Man of God, we need you in India. He was praying too. And then one day, he sends a message. I was praying midnight with my wife. And he says, man of God, I think this was the last draw. There's this Prophet Noel. Can you please send me your number? I said, okay, send me yours. I sent him a message. He says, man of God, please, your song, Holy Spirit, Superman, they minister to me. Can you come to India? I said, yeah, well, I'm actually going to India very soon. He hijacked my whole itinerary. That's what's going to happen to you. They think they've gone ahead of you, but God will hijack the whole itinerary. In the name of Jesus, God bless you, man. I love you, brother. Hey! All right. Time. It's time for me to go now. We are finished. Thank you. You know, us preachers, we need to be a bit tricky sometimes. We want to see if you're really hungry. I can't hear you. Who? I can't hear you at the back there. What is that there? Look to your neighbor and say, I'm a Superman. I've got the life of God in me. The Spirit of God lives in me. In every fiber of my being, from the crown of my head to the soles of my feet. This guy, come here, brother. You got the fire right here. Hallelujah. So, he's the one that introduced my songs to the ministry. Yes, sir. Oh. Mantoko Paladea. Thank you, Lord. Oh, my God. Receive the grace. Look to your neighbor, say, I'm a Superman. Say, I'm flying on eagle's wings. Tasha, help him. Are you ready? Let's go. A new creation.
seed of Abraham. I know who I am. I'm wonderfully complete, and I am a good thing every day. My life has gone in lots of different places. I know who I am. I'm wonderfully complete. I'm flying, Salama. I'm flying, yeah, yeah, yeah. I'm flying, on eagle's wings. I want to hear you say, I'm flying, I'm flying. I'm flying, I'm flying. Yeah, yeah, yeah. I'm flying, on eagle's wings. On eagle's wings. I'm flying, I'm flying, I'm flying. I'm flying, I'm flying, on eagles, on eagles wings. Cause I am young people. No one can intimidate you. No one can shake you, for you have the life of God in you. Paul. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Time. Say time. You know, time is a serious restrictor. We were trying to worship God and rehearse last night, and the neighbors were crying. I said, Lord, visit them, please. Praise God. Arunachal Pradesh, I love you. God bless you. God increase you. In Jesus' name I pray. Amen. Shout hallelujah. Praise the Lord. Are you all blessed? Wow. Praise the Lord. Thank you, man of God, Apostle Martin Piquet. You may be seated. Thank you so much, Apostle. Once again, Apostle, thank you so, so much. That was fire. That was fire. Are you blessed? Once again, are you blessed? आपके लिए गुड न्यूज है, आप सुनना चाहेगा? आज हमारा डेडिकेशन है और आज हमारा अपोस्टल मार्टिन पीके इतना दूर से आया है. आप लोग सोचेगा रे, क्योंकि सुबह में भी थोड़ा लेट हो गया, कमती समय मिला, आप सोच रहा होगा. आपको मैं एक गुड न्यूज देना चाहता है कि हमारा जो अपोस्टल मार्टिन पीके है वो हमारे साथ संडे, कल से लेके संडे तक बैठ रहा है. एंड द गुड न्यूज इज दिस, आज हमारा डेडिकेशन प्रेयर है. डेडिकेशन हम लोग करने वाला है कल फ्राइडे एंड सैटरडे एंड संडे में. कल हमारा दो दिन, फ्राइडे एंड सैटरडे में, नाम है न्यू मैन कॉन्फ्रेंस बोल के. हमारा अपोस्टल मार्टिन पीके, आज आप उसको आराधना करने वाला देखा है, वो उस कॉन्फ्रेंस में अपना वचनों को रिलीज करने वाला है. एंड नाउ आर यू गाइस रेडी? Now is the time for the word of God. सबसे important समय आ चुका है. परमेश्वर का दास हमारा बीच में, Reverend Paul Thangia हमारा बीच में, वो आके हमें प्रभु का वचन को बताएगा. उसको बुलाने से पहले हम आपको थोड़ा सा बताएगा. आपको हम स्टार्टिंग में भी बताया कि किस प्रकार से उनका गीतों को गा के हम लोग सुन सुन के उतरा है बोलकर. उसका एक गीत था अभिषेक तूने मुझे दिया बोलकर, अभिषेक तूने दिया बोलकर. उसका लास्ट पोर्शन में इस प्रकार से वो गीत गाता है कि तोड़ कर मुझको उपयोग कर. I've heard Pastor's testimony. He doesn't know English, Hindi that much. Tamil mein usne likha tha, fir usko translate karke Hindi mein banaya. Usme bolta hai, tod kar mujhko upyog kar. Hum aapko honestly bata raha hai. Wo gana ko sunke personal prayers mein, I have cried a lot. Hallelujah. This man is an apostle to the nation, apostle to our country, India. उसके द्वारा बहुत सारा कलीसिया स्टार्ट हुआ. आज हम विश्वास करते हैं, जब यहाँ पे परमेश्वर ने अगर भेजा है, परमेश्वर हम लोगों को भी एस्टैब्लिश करने वाला है. Nation समेत जानने वाला है यीशु का नाम से. With last words, I would welcome the man of God. You know, हमारा जो, मेरा जो spiritual father है, Pastor Sajid,
पता नहीं आप लोग सुना है कि नहीं, वो अपना मैसेज में बताता है इस प्रकार से, जब वो आत्मिक में बढ़ रहा था, when our man of God, Pastor Sajid was growing spiritually, he listened to a message saying, more than 100 times, 2004, it's about 2004, उसमें एक प्रभु का दास एक मैसेज बोला है, बोलता है, the name of the message was, set a fire on me, set a fire on me. वो उस समय में कोई फोन नहीं होता था, स्मार्टफोन नहीं था, उसको टेप रिकॉर्डर में डालकर हमारा जो पास्टर साजिद है, आवर स्पिरिचुअल फादर, द एंजल ऑफ द हाउस, वो उसको 100 टाइम से ज्यादा सुना होता, उसको सुन सुन के प्रार्थना किया, और वो मैसेज ना हमारा रेवरेंड पॉल तांग्या का मैसेज था. टुडे इट्स अ प्रिविलेज, इट्स एन ऑनर टू हैव द जनरल ऑफ गॉड इन आवर मिडस्ट. वो आएगा हमारा बीच में. आई वॉन्ट एवरीबडी टू रेज अप ऑन आवर फीट्स. लेट अस वेलकम द जनरल ऑफ गॉड रेवरेंड पॉल तांग्या सर, एंड लेट अस वेलकम आवर ब्रदर टोनिया फॉर ट्रांसलेशन. लेट अस ऑल क्लैप आवर हैंड्स. लेट अस वेलकम द मैन ऑफ गॉड. Hallelujah. Come on, someone shout a louder hallelujah in this place. We are here to tell you God is going to do exceedingly, abundantly, above all that you could ask, think, or ever imagine in your life. In Jesus' mighty name. परमेश्वर आप सभी का जीवन में आप सोचने से बढ़कर आप मांगने से ज्यादा परमेश्वर आज का दिन में करने वाला है. Come on, somebody, give the Lord a good clap offering. Jai Shri Yeshu ke lafali mare sabhi log. Tu mera bal hai, Prabhu. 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 Lift your hands and say it. Sabhi log hath utha de, parmeshwar ko aaradhana kare. Prabhu Jesus, tu mera phal hai, Prabhu. Tu mera bal hai, Prabhu. Tu sarva hai, Prabhu.
जीवन मेरा जीवन तू ही प्रभु मेरा प्यार तू ही प्रभु खूबसूरती खूबसूरती तू ही प्रभु मेरा सब कुछ है तू ही Just a voice to say mera jeevan tu hi prabhu mera pyar bhi tu hi prabhu khoobsurati khoobsurati tu hi prabhu mera sab kuch hai tu hi prabhu one more time mera jeevan tu hi prabhu मेरा प्यार प्रभु Come on, lift your hands and say मेरा सब कुछ है तू ही प्रभु तू मेरा बल है प्रभु अरुणाचल प्रदेश यू सिंग सभी लोग एक साथ मिलकर आवाज उठाते हुए गाइए तू मेरा बल है यस यस स्ट्रेंथ इज अ स्ट्रेंथ तू सर्व बल है प्रभु ओनली द वॉइसेस तू मेरा बल है प्रभु तू मेरा बल है प्रभु सभी लोग जोर से गाइए यस प्रभु की ओर तू मेरा बल है प्रभु यीशु को बताइए वो तेरा बल तू सर्वबल है प्रभु One more time everybody और एक बार सभी लोग तू मेरा बल है प्रभु तू मेरा बल है प्रभु तू मेरा बल है प्रभु सर्वबल है प्रभु तू मेरा बल है प्रभु तू मेरा बल है प्रभु तू मेरा बल है प्रभु तू सर्वबल है प्रभु For the last time तू मेरा बल है प्रभु Come on you sing सभी लोग आप लोग गाइए जोर से लास्ट एक बार गाइए यस यीशु को बताइए तू मेरा बल है यीशुआ तू मेरा सभी लोग आवाज प्रभु Tell Jesus बताइए यीशु को तू मेरा बल है You're my strength oh Lord you're my strength oh Lord I want everyone in this place to put your hand on your heart. सभी लोग अपना हाथों को दिल में रखिए ये जगह में. And I'm going to ask Pastor Prakash to come forward. हम Pastor Prakash को आगे बुलाएंगे. And he's going to pray for a mighty anointing of the Holy Spirit. वो प्रार्थना करेगा ताकि प्रभु का अभिषेक इस जगह में आने के लिए. I'm telling you in Jesus' name. हम आपको बता रहे हैं यीशु के नाम में. You walked in one way. आप एक जगह से चल रहा है But you are walking out with the anointing of the Holy Spirit in लेकिन इस जगह से आप अभिषेक को लेके वापस जाने वाला है Everywhere you go, there will be fire in Jesus' name. जहां पर भी आप जाएगा वहां पे
पे आग होगा यीशु के नाम से. Everywhere you go, there will be miracles in Jesus' name. जहाँ पर भी आप जाएगा चमत्कार होगा यीशु के नाम से. I prophesy over you and your family. आपका परिवार के ऊपर प्रोफेसाई करता हूँ. There will be open heavens in Jesus' mighty name. स्वर्ग आपके ऊपर खुल जाएगा यीशु के नाम से. You will do extraordinary in the name of Jesus. आप अलौकिक चीज करने वाला है. Whatever has not been done before, God will do through your life. जो भी in the mighty name of Jesus. जो भी पहले नहीं हुआ आपके द्वारा परमेश्वर करने वाला यीशु के नाम से. Everybody in this place. जो भी यहाँ पे. Put your hand on your heart right now. अपने हाथों को दिल में रखिए. By the power of the Holy Spirit. Hallelujah. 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 Fire of God, fall upon your people, fall upon your children. Let there be the glory. The glory will be revealed. The miracle will be manifested right here, right here. Let your fire, let the supernatural glory, let it be revealed. The Son of God has come to set you free. You are free indeed. Let your fire fall upon as the servant of God comes. The anointing that will break every yoke, the healing that will take place, deliverance that will be released. We praise you, supernatural heaven opened up, angels attend, ascend, descend upon the Son of God. Touch them, touch them, touch them. Let your fire fall, fire fall, let your fire fall. Mighty glory, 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 glory. The lifter of our hands, come to us. The King of glory, the King of glory, come, come, have your way, have your way. We thank you, Father. We thank you, Father, because today something is going to happen in the atmospheric realm. अरुणाचल प्रदेश आज अरुणाचल का वातावरणों में आत्मिक वातावरण में कुछ होने वाला है. The Lord is a mighty warrior. परमेश्वर एक बड़ा सा वॉरियर के समान है. Dressed in battle. वो पूरा लड़ाई में बहुत सामर्थ्य है. And he comes in as the King of Kings and the Lord of Lords of Arunachal. राजाओं का राजा, प्रभुओं का प्रभु, अरुणाचल में बनकर वो आ रहा है. And we keep you, Lord, that there will be one will chase a thousand Amen. And two a 10,000. Amen. The glory of God must will come upon us. Your people of God. Lekapara. पवित्र आत्मा कहता है एक इंसान हजार को भगाएगा, दो इंसान दस हजार को भगाएगा. ऐसा महिमा परमेश्वर हमारे ऊपर रिलीज कर रहा है. And may this church become the lighthouse to the nation itself, Lord. और एक बड़ा सा लाइटहाउस के समान परमेश्वर हम ये चर्च कलीसिया को खड़ा करने वाला है. We give you the praise and glory. यीशु आपको आराधना और स्तुति देता है. In the mighty name of Jesus. यीशु का महिमा नाम. Come on, everybody, put your hands together. सभी लोग जोर से यीशु के लिए. Welcome the apostle of the house. Come, come on, give him a good hand. आज इस समय में हम सभी को, आप सभी को यीशु मसीह के नाम से हम लोग स्वागत करते हैं. यीशु मसीह के नाम से I want to thank our beloved pastor, his dear family for having me here today to dedicate this wonderful church. और आज मैं पास्टर उसके पत्नी को पूरे परिवार में धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आज उसने मुझे आपके सामने में बुलाया है. Pastor, from 2019 to now, this is something great. पास्टर साहब 2019 में शुरू किया था, अब इतना तक वो पहुंच पाया है. बहुत ही एक बड़ा काम परमेश्वर कर रहा है. It's not easy to come from another place and establish a church in a different area in India.
It's not easy if not for the power and the presence of the Holy Spirit. ये आसान नहीं है आप एक दूसरा स्टेट में अलग स्टेट में जाकर कलीसिया बनाना लोगों को इकट्ठा करना ये कोई इंसान का सामर्थ्य नहीं सिर्फ और सिर्फ पवित्र आत्मा के सामर्थ्य ही ऐसा हो सकता है और पवित्र आत्मा ने करके दिखाया है। I always wanted to visit Arunachal Pradesh and I'm thankful to God that today we are dedicating a church in Arunachal Pradesh. मैं हमेशा अरुणाचल में आना चाहता था आज मैं परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि परमेश्वर ने अरुणाचल प्रदेश में भेजा है एक कलीसिया को स्थापित करने के लिए परमेश्वर ने भेजा है मैं परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ। Every month I used to conduct a class for the Arunachal Pradesh students in Bangalore. और हर महीना मैं बैंगलोर में खासकर अरुणाचल प्रदेश के लोगों के लिए यूथ के लिए मैं एक लीडरशिप क्लास को मैं ऑर्गेनाइज करता था। 45 to 50 of them used to come. Anybody here who is to attend? You know, 45 to 50 of them used to come, and I used to share and pray with them. और उस समय क्या होता था कि अरुणाचल प्रदेश से बेंगलोर में अब 45 या 50 ऐसा यूथ आता था और वो लोग पास्टर के जुबान से वचन को सुनता था लीडरशिप को सीखता था। If pastor can come here and establish such a beautiful church, I am sure when I go back to Bangalore, I am also going to start an Arunachal fellowship. अगर पास्टर अगर यहाँ में अगर ये कलीसिया खोल सकता है पास्टर पॉल विश्वास करते हैं कि जब वो बेंगलोर में जाएगा वो भी उसके द्वारा परमेश्वर अरुणाचल में एक बड़ा फेलोशिप का परमेश्वर खोलेगा ये आज वो विश्वास करता है। अपने पड़ोसी को चुकर बोलो मुझे आग चाहिए। Touch your neighbor and say, I want the fire of God's anointing. आपने पड़ोसी को छूकर बोलो मुझे परमेश्वर का अभिषेक मुझे चाहिए। With the power of the Lord's anointing comes upon us, no devil, no demon, no gates of hell can prevail against the work of Jesus Christ. जब परमेश्वर का सामर्थ्य आपके ऊपर में आएगा कोई शैतान का काम उसका शक्ति या सामर्थ्य आपको मेरे खिलाफ प्रवेल नहीं कर सकेगा। The devil is a liar. देविल एक झूठा है वो झूठ बोलता है। शैतान झूठा है। But Jesus reigns. लेकिन यीशु अभी भी जीवित है। He is risen. यीशु जी उठा है। अपने पड़ोसी को छूकर बोलो मुझे आग चाहिए। हालेलुया। अरुणाचल प्रदेश में ये एक बेदारी का शुरुआत होने जा रहा है। I see in my spirit, मैं अपने आत्मा में देखता हूं अभी a larger place, इससे भी एक बड़ा जगह A beautiful bigger church. एक सुंदर सा बड़ा कलीसिया। In the days to come. ये आने वाले दिनों में। The Lord will lift you up. परमेश्वर आपको उठाएगा। The Lord will anoint you. परमेश्वर आपको अभिषेक करेगा। The Lord will give you. परमेश्वर आपको। The Lord will give you. परमेश्वर। परमेश्वर आपको फ्रेश अभिषेक देने जा रहा है। The church will grow. यो पूरा कलीसिया जानेगा कि सुपर नेचुरल आग वो चमत्कार होने लगेगा वो चमत्कार होने लगेगा। लोग बीमार से परमेश्वर के सामर्थ्य से चंगाई होने वाला है। ये तुम्हारा शुरुआत है। Yes. Ratha yaba sota yaba. Reka yaba raba ka sota yaba. Rekete raba soto reva. Pala ka pala sopre kete laba ya. Kepe laba pala sikela. Rika yaba sote. Reka yaba sota yaba raka. Rekete lebo sapa ya karata. God is going to connect you with several key people around the world. परमेश्वर आपको दुनिया का बहुत महान महान इंपॉर्टेंट इंसानों के साथ परमेश्वर आपको जुड़ने जा रहा है। I see in my spirit. मैं अपने आत्मा में देखता हूं। There have been so many people outside of Arunachal Pradesh. Praying and interceding yes. for a revival
इन अरुणाचल प्रदेश मैं देखता हूँ कि बहुत सारे लोग जो अरुणाचल में नहीं है, बाहर से अरुणाचल में बेदारी आने के लिए, जागृति आने के लिए लोग बाहर में प्रार्थना कर रहा है. Suddenly, after this dedication, और अचानक से इस डेडिकेशन के बाद they will come to know that God has raised up a church. Amen. Yes. वो लोग जानेगा कि परमेश्वर अरुणाचल में एक कलीसिया को स्थापित किया है. And they will call you. और वो तुम्हें बुलाएगा. They will get connected to you. वो तुम्हारे साथ जुड़ेगा. Even from the government. वो गवर्नमेंट से भी. God will open up doors. परमेश्वर दरवाजों को खुलेगा. By the power of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से. No boundaries. कोई बाउंड्रीज नहीं है. You will have no boundaries. तुम्हारे पास कोई सीमी ना सीमा नहीं होगा. No boundaries. तुम्हारे पास कोई सीमा ही नहीं होगा. We'll fight for you. परमेश्वर आपके लिए लड़ेगा. राथायाबा सोक्थायाबा रेखा. और आज मैं वचन से सेकंड दूसरा क्रोनिकल का उसका हम लोग वचन में भी जाएंगे. सेकंड कोरिन्थियस चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 13 और 14 को मिलकर हम लोग पढ़ेंगे. अभी वी आर द कैरियर्स ऑफ गॉड्स ग्लोरी. आप और हम परमेश्वर की महिमा को भूखकर हम लोग चलता है. वी आर द कैरियर्स ऑफ गॉड्स ग्लोरी. आप और हम परमेश्वर की महिमा को भूखकर आप और हम चलता है. आई डोंट वांट टू टेक टू लॉन्ग To preach. आज मैं कुछ ज्यादा लंबा समय नहीं लूंगा प्रचार करने के लिए. I know all of you are excited to have a mithun. हमें पता है आप सब लोग एक्साइटेड है इस मीटिंग के बाद मिथुन खाने के लिए. I heard about mithun yesterday. और मैंने कल मिथुन के बारे में मैंने सुना है. So I'm waiting to meet him today at the table. और आज मैं मिथुन को अपना टेबल अपना प्लेट में मिलने के लिए मैं तैयार हूँ. So, I want to share for a few minutes about how we can be the carriers of God's glory. और आज कुछ समय में इस लूंगा और आपको मैं बताऊंगा कि कैसे आप और हम परमेश्वर की महिमा को हमारे जीवन में लेकर चल सकता है. एक साथ बोलने लगा हमारा परमेश्वर अच्छा है और उसका प्रेम हमेशा के लिए है. Everybody say he is good. सब लोग बोलो परमेश्वर अच्छा है. Everybody say he is good. सब लोग बोलो परमेश्वर अच्छा है. His love endures forever. उसका प्रेम हमेशा के लिए है. Can all of you say that loudly, little bit? He is good. सब लोग जोर से बोलो परमेश्वर अच्छा है. His love endures forever. उसका प्रेम हमेशा के लिए है. The moment they said that, जब बोले किस प्रकार से जब गाने लगा, the glory of God filled that place. बाइबल कहते हैं उस समय में परमेश्वर की महिमा उस जगह को भर दिया. We are not good. हम लोग अच्छा नहीं है. We are human beings. हम लोग आपकी तरह इंसान है. But he is good. लेकिन परमेश्वर अच्छा है. He is good. वो अच्छा है. His love endures forever. उसका प्रेम हमेशा के लिए है. That is the power. Of the glory of God. वो है परमेश्वर का महिमा का सामर्थ. The Bible says in 2 Corinthians 3:18. और बाइबल दूसरा कोरिंथियन का 3:18 में बाइबल ऐसा कहता है. We can see the glory of God. कि आप और हम परमेश्वर का महिमा को देख सकता है. It changes us from glory to glory. परमेश्वर का महिमा को जब आप और हम देखता है वो महिमा आपको हम एक महिमा से दूसरा महिमा तक लेकर चलता है. How are you going to build this church? आप इस कलीसिया को कैसा बनाओगे? How are you going to take this church to the next level? आप इस कलीसिया को दूसरा लेवल तक आप कैसे लेकर जाओगे? How are you going to see the impossible happening in this place? आप कैसा देखेगा असंभव को इस स्थान में संभव होते हुए? By the glory and the presence of God. ये सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर का महिमा और परमेश्वर की उपस्थिति के कारण ही सिर्फ हो सकता है. The Bible says in 1 Kings
chapter 8 verses 12 and 13 aur bible first king chapter number 8 verse number 12 aur 13 mein bible aisa kehta hai oh solomon said aur solomon raja aisa kehta hai I have built a magnificent temple for you so that you can वो कहते परमेश्वर मैंने तुम्हारे लिए एक सुंदर सा मंदिर बनाया ताकि तू इस मंदिर में तू बैठ सके अपने पड़ोसी को छूकर बोलो अपने पड़ोसी को छूकर बोलो मुझे महिमा चाहिए सब लोग बोलो मुझे महिमा चाहिए सब लोग बोलो मुझे महिमा चाहिए मुझे परमेश्वर को उपस्थिति चाहिए मैं अभिषेक होना चाहता हूँ मैं यीशु का महिमा के लिए असंभव चीजों को मैं करना चाहता हूँ The glory of God and in entire in Arunachal Pradesh, people will see the fire. Amen. And they will come to Jesus Christ. जब आप और महिमा को लेकर जाओगे अरुणाचल का सारा लोग एक बड़ा बेदारी एक बड़ा बदलाव अरुणाचल प्रदेश में देखने लगेगा Hallelujah. Amen. Amen. We came from Sri Lanka to India. हम लोग श्रीलंका से भारत में आया My dad, my mom, my brother, my two sisters, and myself, six of us. मेरे मम्मी मेरे पापा मेरे दो बहन मुझे मिलाकर हम लोग टोटल मिलाकर छह था My dad wanted to minister in India. मेरा जो पिता था वो भारत देश में परमेश्वर का सेवा करना चाहता था We brought six suitcases, six pillows, 20 American dollars. हम लोग छह बर्तन लेकर आया छह पिलो लेकर आया और 20 अमेरिकन डॉलर्स यूएस डॉलर्स को हम लोग भारत में लेकर आया That's all we came to India. और ये सिर्फ ये चीजों को लेकर हम लोग भारत देश में आया 1977 में दिसंबर 5th में On my birthday, और जो पासे पॉल के बर्थडे में we landed in India. हम लोग भारत में आया At the airport in Trichy, When we landed, I asked my dad, "What is my birthday gift?" और उस समय क्या हुआ जब एयरपोर्ट में पहुंचा मैंने पूछा अपने पिता को पूछा पिता मेरा बर्थडे केक कहां में है My dad said, "India." और मेरा पिता ने बोला बर्थडे केक भारत है वो पास्टर का बर्थडे गिफ्ट था उसका केक था इंडिया भारत इंडिया भारत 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 यीशु के लहू से तुला जाएगा रापा साथा या भारत था मेरा पिता मुझे बाइबल कॉलेज में लेकर गया और मुझे 20 रुपीस दिया And he said, Take care. और उसने बोला ये 20 रुपया को लेकर अपना जीवन को तुम संभालो I had to do my bachelor's degree. और उस समय पास्टर पॉल को अपना बैचलर्स डिग्री को पूरा करना था so much fees. बहुत सारा उसका फीस बहुत हाई था Dad gave 20 rupees. बोले मेरा पिता ने मुझे सिर्फ 20 रुपया दिया And he said, Take care. और उसने कहा कि संभालो खुद को What to take care with 20 rupees? 20 रुपया से आप कैसे अपने आप को संभाल सकेगा When you carry the glory, God will take care. Hey, लेकिन जब आप महिमा को लेकर चलता है परमेश्वर आपका देखभाल करता Somebody है shout a hallelujah. इसको हालेलुया चिलाओ Somebody say, I want the fire. कोई चिलाओ मुझे आग चाहिए I want the glory. मुझे महिमा चाहिए I want the presence. मुझे उपस्थिति यीशु का चाहिए छाया पारा बसा या बा रेखा या बसा था या बा राता या बा राता बबला रेखा या पारा साता या बा रेपा या पारा ली रेखा या पांचे वीरा सी I speak miracles to happen right now. मैं आज्ञा देता हूँ चमत्कार या में होने लगे अभी चमत्कार छापाया का था The college called me and they said, उसने मुझे आकर बुलाया
You don't have money to pay your fees. तुम्हारे पास पैसा नहीं है अपना कॉलेज का फीस को देने के लिए. So you have to work 2 hours. इसलिए तुम्हें 2 घंटा काम करना पड़ेगा. Cutting grass, cleaning toilets. और तुम्हें 2 घंटा तुझे ग्रास को काटना है, टॉयलेट को तुझे साफ करना है. Every day. और हर एक दिन. For 1 year I cut grass. एक साल के लिए मैं ग्रास को काटा. And I clean the toilets. और मैं टॉयलेट्स को, बाथरूम को मैं साफ करने लगा. I studied well. और मैं अच्छा से मैंने पढ़ाई किया. I went home. मैं घर गया. My daddy asked me. मेरे पिता ने मुझे पूछा, तुम कैसे कर रहे हो? I said, Daddy. मैंने कहा, मेरे पिता. For Acts of the Apostles in the exam, I got 99. मुझे 99 मुझे एग्जाम में मुझे मिला है. My daddy said. और मेरे पिता ने मुझे कहा, I am not talking about the marks. मैं मार्क्स में तुम्हें कितना मार्क्स मिला है उसके बारे में मैं बात नहीं कर रहा हूँ. I am talking about your prayer life with the Bible. और मैं तुम्हारा प्रार्थना जिंदगी, तुम कितना बाइबल पढ़ रहा है मैं उसके बारे में बात कर रहा हूँ. Turn to your neighbor and say. अपने पड़ोसी को छूकर बोलो अभी. I want to carry God's glory. बोलो, मैं परमेश्वर का महिमा को लेकर चलना चाहता हूँ. I want to carry God's glory. मैं परमेश्वर का महिमा को छूना चाहता हूँ. I want the fire of God's anointing. मैं परमेश्वर की आग से भरना चाहता हूँ. Second year. और दूसरा ईयर में I decided to pray more. मैं निर्णय लिया कि मैं और भी प्रार्थना करूंगा. Every day I will work cutting grass, cleaning toilets. और हर दिन मैं ग्रास काटता था, बाथरूम को साफ करता था. I will run to the jungle. और मैं जंगल में जाता था. And I will pray. और मैं प्रार्थना करता था. I will preach to the trees. और मैं रास्ते में जो पेड़ को मैं जाके प्रचार करता था. When the tree shakes. और पेड़ जब हिलने लगता था. I will say hallelujah. मैं हालेलुया ऐसे चिल्लाता था. I want to tell you today. आज मैं आपको बताने के लिए आया हूँ. No power. कोई सामर्थ. No demon. कोई सैतान. No kid. Of hell can stop the anointing that is inside of you. Koi nark ka swad, uska gate aapko rame chhu nahi sakega. Somebody shout, I want the fire. Sab log bolo, mujhe aag chahiye. Fire. Aag. Aag. Fire. Fire. Hey. Hey! Third year, जब मैं थर्ड ईयर में जब पहुंचा, they gave me a gold medal. उन्होंने मुझे गोल्ड मेडल दिया. The best student activity. और वो सबसे बेस्ट स्टूडेंट का मेडल मुझे मिला. They promoted me from cutting grass. Cleaning toilets to maintain the library. Wow, वो मुझे ग्रास काटने से उठाकर प्रमोट करके मुझे लाइब्रेरी को संभालने का वो स्थान मुझे दिया. When God calls you, जब परमेश्वर जब आपको बुलाता है, God anoints you, जब परमेश्वर जब आपको अभिषेक करता है, nobody can stop that. कोई आपको रोक नहीं सकेगा. कोई रोक नहीं सकेगा you आपको. You are the carrier of God's glory. आप परमेश्वर का महिमा को लेकर चलता है. In the final year, और जो आखिरी ईयर में, I was elected as the student body chairman for evangelism. मुझे evangelism का student body का मुझे chairman मुझे बनाया. No working duty. और किसी को ऐसा ड्यूटी नहीं मिला था. No library, no cutting grass, no cleaning toilets. कोई लाइब्रेरी नहीं, कोई ग्रास नहीं काटना, कोई बाथरूम को साफ नहीं करना है. Now I have to maintain the students. मुझे अब स्टूडेंट्स को मुझे संभालना है. But that's the time the fire got inside of me. और उस समय था वो प्रार्थना का आत्मा मेरे अंदर में और भरने लगा. I said, God. और मैंने बोला, प्रभु. When I graduate from this college. Yes, this college say tumhe chuna hai, kuch karna hai. I want to pioneer a church in the most expensive locality in Bangalore. Main Bangalore mein sabse expensive jagah mein jo kalisha ko main pioneer sabse pehle maine sthapit kiya hai. Graduation was over. Wo graduation khatam ho gaya. And now I have to go and pioneer. Aur mujhe jaakar us church ko mujhe sthapit karna hai, pioneer karna hai. No money.
कोई पैसा नहीं है but only the fire. लेकिन से आग है no money. पैसा नहीं है but only the glory. लेकिन सिर्फ महिमा है when you have the glory. जब आपके पास महिमा होता when है you have the fire. तब आपके पास आग होता है don't worry about the money. आपके पास पैसा नहीं पर आग और ग्लोरी आपके पास होगा Somebody shout, fire. सब लोग बोलो फायर आग फायर I found a beautiful house. और मुझे एक सुंदर सा घर मुझे मिला. That lady looked at me and said, "I will give you my house." वो औरत मुझे देखकर बोला, मैं तुझे मेरा घर को दूंगा. I said, "Praise the Lord." मैंने बोला, praise the परमेश्वर का महिमा हो. She said, "Hold on." उसने बोला, रुको. 10,000 advance, 1,000 rent. 8,000 advance, wait, wait, the 1,000 rent आपको एक्स्ट्रा देना है, कुछ पैसा देना है. Turn to your neighbor and say, "Don't worry about the money." अपने पड़ोसी को चुकर बोलो, पैसा का चिंता मत करना. Keep the fire. आग को आपको घर में रखना है. Keep the glory. महिमा को आपको घर में रखना है. Hallelujah. Hallelujah. I told her. और मैंने उन्हें बुलाया. Give me 10 days. I will pay you the money. मैंने बोला मुझे 10 दिन दो. इस 10 दिन में तुम्हारा पैसा मैं तुम्हें दूंगा. No money. कोई पैसा नहीं है. But fire is there. लेकिन आग जरूर है. I went to my chairman and I told him. I went to my chairman. और बासर अब तक chairman के पास गया और उसको बताने लगा. Sir. Found a beautiful house. 10,000 advance. मुझे एक सुंदर सा घर मिला है लेकिन वहां में मुझे 8,000 रुपया एडवांस मुझे मांग रहा है. Those days 10,000 is like now 10 lakhs. और उस समय जो 10,000 रुपया था अभी के समय में 10 लाख रुपया का बराबर था. Chairman asked me. वो चेयरमैन मुझसे पूछा, How many members you have? तुम्हारे पास कितना चर्च का मेंबर्स है? Father, Son, Holy Spirit, all done गया. मैंने बोला पिता पुत्र और पवित्र आत्मा मेरा साथ है. Hey! Somebody say fire! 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 Sata yaba, rata yaba, suka yaba. He told me. और उसने मुझे बोला. If you don't have 21 baptized people. We can't give you any money. अगर आपने तुम 21 इंसान को बपतिस्मा नहीं दिया है, मैं तुम्हें पैसा नहीं दे सकता हूं कलीसिया बनाने के लिए. I said no problem. मैंने बोला कुछ प्रॉब्लम नहीं है. I went for 3 days fasting. मैं 3 दिन का फास्टिंग के लिए मैं गया. After my third day of fasting. और मेरा 3 दिन का फास्टिंग के बाद. Somebody called me and said. किसी ने मुझे कॉल करके बोला. We want to give you a graduation gift. मैं तुम्हें ग्रेजुएशन गिफ्ट मैं देना चाहता हूं. Nobody gave me any gift. किसी ने मुझे कुछ गिफ्ट नहीं दिया. This was the first gift. लेकिन ये पहला गिफ्ट था जो मुझे मिल रहा था. I asked how much. और मैंने पूछा कितना. They said 10,000. उसने बोला 10,000 रुपया मैं तुम्हें दूंगा. Somebody shout. Fire! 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 Fire, fire! The carrier of God's glory! Yes! I took the house. मैंने उस घर को लिया. My chairman asked me. वो चेयरमैन मुझे पूछा. Who will pay your rent? तो तुम्हारा रेंट कौन देने वाला है? I said, if God gives me a car, He will give me petrol also. तो उसने कहा कि अगर परमेश्वर मुझे अगर गाड़ी दे सकता है तो घर का रेंट भी वो मुझे दे सकता है. Hallelujah. Hallelujah. You may ask me why I am sharing my life because I see all youngsters here. I want you to rise up for Jesus. शायद से आप सोच रहा होगा क्यों पास्टर आपको उसके जीवन के बारे में बता रहा है. क्यों पास्टर बहुत सारे जवान पीढ़ियों को देख रहा है और पास्टर चाहता है आप पर हम एक उदाहरण बने. पास्टर के उदाहरण से हम लोग भी भरा भराने वाले समय में परमेश्वर को काम करे. इसलिए पास्टर आपको उसे गवाही को बता रहा है. Now I need to print flyers and invite people to my new church. मुझे अभी
फ्लायर्स बनाना है, बड़ा बड़ा बैनर बनाना है, लोगों को मेरा कलीसिया में मुझे बुलाना है। No money. लेकिन उसके लिए पैसा नहीं है। Only fire is there. लेकिन आग सिर्फ है। I was walking and praying. और मैं चलते हुए प्रार्थना कर रहा था। I saw one printing press. मैंने देखा वो प्रिंटिंग प्रेस था। I walked inside. मैंने उसके अंदर में घुसा। I asked that man, are you the owner? और मैंने पूछा क्या तुम उस जगह के मालिक हो? He said, I am the owner. उसने कहा हाँ मैं इस जगह का मालिक हूँ। He was an old man. वो एक बुरा सा एक इंसान था। I told him, I am Paul Tangia. मैंने बोला कि मेरा नाम पॉल थांगिया है। I need 3,000 flyers. मुझे 3,000 flyers मुझे चाहिए। But I don't have money. लेकिन मेरे पास पैसा नहीं है। I have only the fire. मेरे पास सिर्फ आग है। If you print and give me. अगर आप मुझे 10,000 मुझे रब दोगे। God gives me the money, I will give you. Wow. अगर आप मुझे वो फ्लायर्स को दोगे, अगर परमेश्वर मुझे पैसा देगा, तब जाकर मैं वापस आपको दे दूंगा। He put his specs like this. और उसने अपने चश्मा को इस प्रकार से निकाला। He looked at me from down to top. और उसने मुझे ऊपर से नीचे तक मुझे देखने लगा। I thought he is going to tell me get out. और मुझे लगा कि वो मुझे बोलने वाले यहाँ से बाहर निकलो, मुझे ऐसा लगा। Keep the fire. उसने कहा आग को रखो। आग को हमेशा रखो। He looked at me and he said, उसने मुझे देखकर ऐसा बोला, I will print 3,000 flyers and give you, but don't come again here. मैं तुम्हें 3,000 flyers print करके दूंगा, लेकिन तुझे एक काम करना है, दोबारा तुझे इस दुकान में वापस नहीं आना है। Cut the fire. उस आग को रखना है। Now got the flyer. अभी वो फ्लायर आ गया। Fire and the flyer. आग भी आ गया और फ्लायर भी आ गया। साथा या बारा। I went distributed everywhere. और मैं जाकर हर जगह में मैं बांटने लगा। Opening church. हक्का कलीसिया को खुलने लगा। Reverend Pastor Paul Tangia. Reverend Pastor Paul Tangia. Everybody will take the flyer. सब लोग flyers को लेगा। They will ask me. और वो pastor को पूछेगा। Who is Paul Tangia? और pastor Paul Tangia कौन है? I used to tell them, come and see. मैं बोलता था, church में आकर देखो Paul Tangia कौन है? First day, I rented 200 chairs. और तो से पहला दिन में 2,000 chairs को मैंने उस कलीसिया में रखा। First day. पहला दिन में I had 3 people. सिर्फ 3 इंसान सिर्फ आया। Second day. दूसरा दिन में I had 3 people. और 3 इंसान आया। First day 3 people never came. और जो पहला दिन का जो इंसान था 3 इंसान वो नहीं आया, नया 3 इंसान दूसरा दिन में आया। I preached so well they were ready to go to heaven. और मैंने इतना अच्छा प्रचार किया सब लोग स्वर्ग जाने के लिए तैयार हो गया। Third day. तीसरा दिन में और 3 इंसान आया। Different 3 people. और नया 3 इंसान, पुराना चला गया, नया 3 इंसान आया। Tuesday morning. और ट्यूसडे के सुबह में my committee called me. पास्टर की कमिटी ने उसको कॉल किया। We want to meet you urgently. मैं तुम्हें कुछ चर्च में कुछ देना चाहता हूँ। We want to know about your church pioneering. मैं जानना चाहता हूँ कि तुम्हारा कलीसिया कौन पायनर कर रहा है, कैसा स्थापित हुआ है, मैं वो जानना चाहता हूँ। I was a young man. और उस समय मैं एक जवान लड़का था। I went and sat there. और मैं वहां में जाकर बैठा। All these big fellows were there. और वहां में बड़ा बड़ा लोग वहां में बैठा हुआ था। The chairman asked me. और वो चेयरमैन मुझसे आके पूछा। How many people came? कितना लोग तुम्हारा कलीसिया में आया है? The secretary asked me. वो सेक्रेटरी ने मुझे ऐसा पूछा। How many people came? कितना लोग तुम्हारा कलीसिया में आया है? I said. मैंने बोला। 197 angels, 3 people. 197 swartud aur 3 insaan mera kalisya mein aaya. 197 angels and 3 people. 197 swartud aaya aur 3 insaan mera kalisya mein aaya. When you carry the glory of God. Jab aap parmeshwar ki mahima ko jab aap lekar chalte ho. Don't worry. आपको चिंता नहीं करना है। God will see you through. परमेश्वर आपको वो ऊपर उठाएगा, वो आपका देखभाल करेगा। When Solomon built the temple, जब सोलोमन ने परमेश्वर का मंदिर बनाया, God, बाइबल कहते हैं परमेश्वर, परमेश्वर का आग को सोलोमन के मंदिर में लेकर आया। Another few minutes time, और कुछ मिनट्स के समय में, we are going to experience that glory. Yeah. हम लोग वही आग को यहाँ पर महसूस करने जा रहा है। Suffered, starved,
in the ministry. वहां में सब लोग जो था मिनिस्ट्री में जोर जोर से चिल्लाने लगा. 5 days no food. 5 दिन तक कोई खाना नहीं था खाने के लिए. No offering. कोई ऑफरिंग नहीं देने वाला, कोई टाइट्स नहीं है, कोई पैसा नहीं है. I used to go to the Pani Puri fellow those days and Pani Puri was 30 paisa. और उस समय मैं पानी पूरी के पास जाता था. उस समय एक पानी पूरी का रुपया 35 पैसा सिर्फ था. That's all I'll have. और सिर्फ 35 पैसा सिर्फ मेरे पॉकेट में हुआ करता था. No breakfast, no lunch, no dinner, only पानी पूरी. कोई ब्रेकफास्ट नहीं, कोई लंच नहीं, कोई डिनर नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक पानी पूरी में दिन में खाता था. One day I went there. और एक दिन मैं वहां पर गया. I bought the पानी पूरी. मैं देख रहा था पानी पूरी वाले इंसान को देख रहा था. I ate the puri and I was drinking more pani. और मैं और पानी वहां में और पानी में पीने लगा. That fellow told me. और उस आदमी ने मुझे बोला, क्या करते हैं साहब? अरे सर आप मेरे रेस्टोरेंट में आके क्या कर रहे हो? तुम्हारा eating for puri and drinking more pani. तुम खाना कम खा रहे हो, पानी तुम ज्यादा पी रहे हो. इस प्रकार से मुझे बोलने लगा. I told him. और मैंने उसको बोला, भैया मेरा लाइफ पूरी नहीं पानी है. मेरा जिंदगी पूरी नहीं पानी का सामान है. But I had the fire. लेकिन मेरे अंदर में वो आग था. Today we have built over 850 churches all over India. पूरा भारत में अभी हमारे अंदर में 850 कलीसिया अभी पूरा भारत में है. I've traveled to more than 90 countries in the world. और पूरा दुनिया में मैं 90 से ज्यादा देशों में मैं जा चुका हूँ. 2 lakh pastors we have trained in my life. 2 lakh pastors को हमने हमारे जीवन में सिखाया, आगे बढ़ाया. Today our church is over 40,000 people, but I am praying for 1 lakh souls. आज हमारे कलीसिया में 40,000 इंसान है, पर मैं प्रार्थना करता हूँ 40,000 नहीं 1 लाख इंसान हमारा कलीसिया में आना है. When the glory comes upon you, जब परमेश्वर का महिमा जब आपके ऊपर में जब आता है, hours and hours, घंटा घंटा तक, I will spend time in prayer. मैं परमेश्वर का साथ प्रार्थना में बिताता था. 5 hours, 6 hours, 7 hours, 5 घंटा, 6 घंटा, 7 घंटा, 8 घंटा, 10 hours, 10 घंटा, 11 hours, 11 घंटा. I won't meet people. मैं इंसान को नहीं मिलता था. Just pray. मैं सिर्फ अकेला बैठकर प्रार्थना करता था. People will call me. लोग मुझे बुलाता था. I'll tell them I'm busy. मैं बोलता था मैं बहुत बिजी हूँ. Where I am busy. मैं कहाँ में बिजी हूँ? Pray. प्रार्थना में. मैं प्रार्थना में बिजी था. The only weapon. एक हथियार. That will keep your glory and the fire is prayer, fasting and the word of God. एक ही हथियार जो आपका आग और महिमा को आपके साथ रख सकता है, वो है प्रार्थना, वो है फास्टिंग और वो है परमेश्वर का वचन. More मिथुन, less souls. अगर आप ज्यादा मिथुन लोगे तो कम तीन इंसानों को सिर्फ बचा पाओगे. Less मिथुन, more fasting. कम तीन मिथुन लोगे अगर ज्यादा फास्टिंग लोगे. Somebody shout a hallelujah. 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 Today, in my staff, we have over 100 staff who work with me. और आज मेरे साथ 100 से ज्यादा स्टाफ है जो मेरे साथ मेरे अंदर में काम करता है. We have 34 regions, zones. हम लोग 34 region zones पूरा जगह पर है. Every Sunday. और हर एक संडे में. People are coming to church. लोग कलीसिया में घुसता है. When you keep the fire. जब आप आग को रखते हो. This is my 47 years in the ministry. और ये मेरा अभी ministry में 47 years मेरा हो चुका है. 3 more years. और 3 साल के बाद. 50 years for the master. 50 साल हमारा प्रभु हमारे मास्टर के लिए होने जा रहा है. Do you regret? क्या? I don't regret. मैं भी regret नहीं करता हूँ. I love my Jesus. मुझे पता है मेरा यीशु है मेरे साथ. That's why I wrote that statement. इसलिए मैंने उस statement को मैंने लिखा. Give me no name. मुझे कोई नाम मत देना. Give me no fame. मुझे कोई फेम मत देना. Give me souls. मुझे सिर्फ प्राण भारत से दुनिया से मुझे देना. Name will come, fame will come, but souls only God can give. नाम आएगा,
फेम आएगा लेकिन जो प्राण है वो सिर्फ परमेश्वर ही सिर्फ दे सकता है. I want every one of you to stand up. मैं चाहता हूं कि आप सभी लोग अपने पैरों में खड़े हो जाए. अभी We are going to pray together. अभी आप और हम एक साथ मिलकर प्रार्थना करेंगे इसी समय. I told my God one day. और मैंने मेरा परमेश्वर को एक बार मैंने ऐसा कहा. God. मैंने कहा परमेश्वर. Are you happy? क्या आप खुशी हो? To see me, to serve you. क्या आप खुशी हो मुझे आपको सेवा करते हुए देखने के लिए, देखते हुए? This many years I am serving you. इतना लंबा साल तक मैं आपका सेवा कर रहा हूँ. I have never seen 100 dead people coming to life. मैंने कभी नहीं देखा सो मरा हुआ इंसान वो फिर से जी उठने वाला मैंने कभी नहीं देखा. I have never seen 100 blind people seeing. मैंने अब तक नहीं देखा 100 अंधा इंसान को फिर से देखते हुए. So I told my son. इसलिए मैं अपना बेटा को मैंने कहा. And I told him I'm going to fast. और कहा कि मैं फास्टिंग लेने जा रहा हूं. For 100 days. 100 दिन के लिए मैं फास्टिंग लेने जा रहा हूं. Every day. और हर एक दिन. I will eat in the night 1/2 chapati. और हर दिन रात में मैं जो रोटी का आधा को मैं खाता था. Half chapati and water. और रोटी का आधा मैं खाता था और थोड़ा पानी में पीता था. हर दिन रात के समय में I want God मैं परमेश्वर को चाहता था. to use me for India. मैं चाहता था कि परमेश्वर मुझे भारत के लिए और इस्तेमाल करे. 87th day of my fasting. पास्टर का 100 days का 87th फास्टिंग का दिन में while I was preaching, जब मैं प्रचार कर रहा था I collapsed on the stage. मैं उस अपने स्टेज में गिर गया. They rushed me to the hospital. और उन्होंने मुझे हॉस्पिटल में ले गया. And the doctor said, और डॉक्टर बोला to my son and to Pastor Prakash and to my family. उसने पास्टर प्रकाश और पास्टर सेमी थांगे और सभी को उस प्रकार से बोलने लगा. Your dad is dead. कि जो तुम्हारा पिता है, तुम्हारा पास्टर है, वो मर चुका है. No pulse, no BP, everything zero. कोई पल्स नहीं है, कोई हार्ट का बीट नहीं है, कोई बीपी नहीं, सब कुछ जीरो चुका. By the time hundreds of people were rushing to the hospital. और हर एक 100 से ज्यादा इंसान उस हॉस्पिटल में घुसा वो जो फ्यूनरल को देखने के लिए. Pastor Paul died. पास्टर पॉल मर गया. Suddenly I opened my और अचानक से क्या हुआ कि मेरा आंख खुल गया. I saw my son. और सबसे पहले मैंने अपना बेटा को देखा. I saw Pastor Prakash. मैं पास्टर प्रकाश को मैं देखा. All were crying. सब लोग रो रहा था. I heard people outside the hospital screaming. और मुझे सुनने में आ रहा था लोग हॉस्पिटल के बाहर से चिल्ला रहा है. I asked my son. मैंने अपना बेटा को पूछा. Who is preaching in the church? कौन कलीसिया में अभी प्रचार कर रहा है? आप सब लोग यहाँ में क्या कर रहा है? चर्च में कौन है? कौन चर्च में प्रचार कर रहा है अभी? My son said. मेरा बेटा ने मुझसे कहा. Dad, you don't know what happened to you. Dad, आपको पता नहीं है कि आपके साथ क्या हुआ है. He told me, I'll tell you later. और उसने कहा कि मैं आपको बाद में बताऊंगा. He put me in the ward for 5 days. और उसने मुझे इस वार्ड में 5 दिन के लिए मुझे रखा. Then I came to know. तब जाके मुझे समझ में आया that I had died. कि मैं मर चुका था. In my room, मेरे कमरे में big queue of people for prayer. बहुत सारे बीमार इंसान लोग एक लंबा लाइन बनाकर मेरा रूम पर आकर मेरे से प्रार्थना मांगने के लिए आया. Not to pray for me. मेरे लिए प्रार्थना करने के लिए नहीं. They wanted me to pray for them. वो चाहता था कि पास्टर पॉल उनके लिए प्रार्थना करे. From morning to night I'll pray for people in the hospital. पास्टर खुद बीमार में है, हॉस्पिटल में लेटा हुआ है, बीमार लोग आ रहा है प्रार्थना के लिए सुबह से लेकर शाम तक. After 5 days they released me from the hospital. और 5 दिन के बाद वो लोग मुझे हॉस्पिटल से बाहर निकालना था, शिफ्ट कर दिया मुझे. I came home and I wrote this song. और मैं घर में आया और मैंने गीत को लिखा. I said, God, मैंने बोला परमेश्वर. I told you, मैंने तुम्हें कहा था. Dead people rising from the grave. मैंने तुमसे प्रार्थना किया था कि प्रभु मुझे मरा हुआ इंसान को मृत्यु से जी उतना मुझे देखना है. But why did you kill me? लेकिन कहा कि प्रभु तुमने मुझे क्यों मराया? I asked you to raise people, but you killed me openly. पास्टर पॉल बोलने लगा, प्रभु मैंने कहा था कि मुझे इस्तेमाल करो लोगों को मृत्यु से जिलाने के लिए, पर आपने तो मुझे खुद मार दिया है.
The Lord said, उस समय परमेश्वर ने मुझे कहा, you told, तुमने खुद कहा था, you have never seen a dead coming to life, कि तुमने कभी एक मुर्दा को जीते हुए नहीं देखा. Now you believe, आज तुम देख रहे हो, I can bring a dead back to life, कि मैं एक मुर्दा को उस जिंदगी जीवन में फिर से ला सकता हूं. Wrote this song. और तब मैं उस गीत को लिखा. अभिषेक तूने दिया, प्यार से दिल से करता दुआ. अभिषेक तूने दिया, प्यार से दिल से करता दुआ. अभिषेक से तू भर दे मुझे, कर पाए अद्भुत काम. पवित्र आत्मा तू अगुवाई कर, लाखों आत्मा तू दे. अभिषेक से दे मुझे, कर परे अद्भुत काम. पवित्र आत्मा तू अगुवाई कर, लाखों आत्मा तू दे. इतने दिन मेरी तेरी सेवा की, आगे आशीष हजारों. ओ कर मुझको तू प्रयोग कर, इनकार मुझको तू ना कर. ये आगे आशीष हजारों, तोड़ कर मुझको तू उपयोग करो, इनकार मुझको तू ना कर. अभिषेक तूने दिया, प्यार से दिल से दुआ. अभिषेक तूने दिया, प्यार से दिल से करता दुआ. अभिषेक तूने दिया, प्यार से दिल से करता दुआ. तूने दिया, प्यार से दिल से करता दुआ. Majesty, I can but bow, I lay my all before you now. In royal robes, I don't deserve. I live to serve Your Majesty. Your Majesty. I can but bow. I lay my all. Before you now. In royal robes. I live to serve Your Majesty. Your Majesty.
You are high and lifted up. You are high and lifted up. You are high and lifted up. There is no one else like this. You are high and lifted up. Everybody. You are high and lifted up. Come on now. You are high and lifted up. There is no one else like you. सेकेंड के लिए आर यू रेडी क्या आप तैयार हो 30 सेकेंड्स के लिए सभी लोग आई वांट ऑल ऑफ यू टू प्रे हम चाहते हैं कि आप सभी लोग अन्य भाषा में प्रार्थना कीजिए आर यू रेडी राइट नाउ क्या आप तैयार हो अभी कर प्रार्थना करने के लिए Let's pray together. Raka bara la bo shandara ba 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 le beria na ka ba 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 le beria ba na ka ba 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 पवित्र आत्मा का आग ग्लोरी ऑफ गॉड परमेश्वर का महिमा फिल राइट नाउ भर दे अभी
receive. Shabaya. Repekete repeketelia. Rekaya basota ya baraba. Blind eyes will open. Aapka aankh khulega. Blind eyes will open. Andha dekhne lagega. Cancer will disappear. Cancer changa hoga. Childless couples. जिसका बच्चा नहीं हुआ है बच्चा बेबी मिरेकल बेबी हो जाए राता या बासाता ओपन डोर्स बिफोर यू रापा का पारा पास सफीरस लेका या बासूता या बा योर डेज ऑफ सैडनेस आर ओवर आपका दुख का दिन खत्म हो चुका है अभी योर डेज ऑफ स्ट्रगल्स आर ओवर आपका तकलीफ का दिन खत्म हो चुका है अभी Today, आज, the glory is filling you. महिमा आपको भर रहा है. The fire, fire. Every demonic spirit. हर एक सैतान का आत्मा. Witchcraft, काला चातुर. Black magic, सारा काला चातुर का आत्मा. Charms and powers of the devil. सारा सैतान का जादू तोड़ना. Will not touch you in Jesus' name. आपको यीशु के नाम से नहीं छुएगा. Sapaya kapasa fita. Rekaya baso. In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Pita, Putra, Pavitra Atma ke naam se. I dedicate this church for the glory of Jesus. Main is kalisha ko Parmeshwar ke mahima ke liye main dedicate karta hu. Somebody shout hallelujah. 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 Give the Lord the best clap offering. आपका परमेश्वर का सबसे अच्छा ऑफरिंग जोरदार परमेश्वर के लिए दीजिएगा आप. आप सब लोग बैठ सकता है नीचे में. जो जो थैंक यू लॉर्ड जीसस. थैंक यू लॉर्ड जीसस. परमेश्वर का महिमा हमारा बीच में है. थैंक यू लॉर्ड. Father, we give all the glory and honor and praise. Thank you, Lord Jesus. Parmeshwar apna das ko istemal karne ke liye dhanyawad karta hai. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Ye moment bahut important hai. Let the presence of God be here because it's a very important moment. Hum log ka church newly dedicate hua hai and aap dekhiyega hamara 5 years ministry yahan pe hone ke baad bahut sara young people ko God is using mightily. आज डेडिकेशन का दिन में वी आर टेकिंग दिस टाइम एंड ऑफ कोर्स आवर मैन ऑफ गॉड रेवन पॉल टंगिया इज इन अ मिड्स द जनरल ऑफ गॉड इज हियर. हम लोग उनका प्रेजेंस में वी वांट टू कंडक्ट एन ऑर्डिनेशन सर्विस. आप सभी के सामने में हम किसी किसी का नाम हम बुलाएंगे. आप सभी लोग अपना अपना सीट से आके आई विल कॉल सम पास्टर्स. सम विल बी ऑर्डिनेटेड एज पास्टर्स. सम विल बी ऑर्डिनेटेड एज इवेंजेलिस्ट. आई वुड लाइक टू कॉल ऑल ऑफ देम टुगेदर. First of all, I would like to call Pastor Rumbe Murtem up on the stage. Pastor Rumbe. Next, I would like to call Pastor Sanu Bujel up on the stage. Next, I would like to call Pastor Liam Wangsa up on the stage. All of them will be ordained as pastors tonight, today. And now I would like to call Pastor Mio De Burma up on the stage. And finally, I will also be there. My name is Mudang Tubin. So as I will be also ordained as Pastor Mudang Tubin today. Next, I would like to call some few names who will be ordained as evangelists. First of all, I would like to call Evangelist Catherine Devam up on the stage.
I know it will be very unexpected because some names will be calling. I've received this from our senior pastor and senior pastoress. Next, I would like to call Evangelist Carolyn Chiro up on the stage. Next, I would like to call Brother Pankaj Debam up on the stage so as to be ordinated as evangelist. Next up, I would like to call Brother George, please, up on the stage to be ordinated as evangelist. We have Brother Deepak all the way from Siliguri. We will also ordinate you as evangelist. Please come up on the stage. Next, we have a very beloved Brother Tonya. He's also being, or he also will be ordinated as evangelist today. Please, Brother Tonya. Next, I would like to call Sister Gyambi Murtem up on the stage. She will also be ordinated as evangelist this morning. Next, I would like to call Sister Mary, all the way from Konsa, if you're there. Can you come up on the stage? You will also be ordinated as evangelist this morning. And now, it's very unexpected. Next, I would like to call Brother Cornel Soren, all the way. Come up on the stage, we will ordinate Brother Cornel as evangelist this morning. Next, I would like to call Brother Wangson up on the stage. He will also be ordinated as evangelist this morning. I want all of you to just... next, I would like to call Anya's sister up on the stage from Likhabali. She will also be ordinated officially as evangelist this morning. Next, I would like to call Sister Monica Thana. She will also be ordinated as evangelist this morning. Sister Monica, if you're there, please come up on the stage. Next, I would like to call our beloved Brother Tai. If you are here, Brother Tai Taba, come up on the stage. We will ordinate you as evangelist this morning. And finally, I would like to call Brother Rickham Toko up on the stage. He will also be ordinated as evangelist this morning. And now I would like to call Reverend Paul Tang, yes sir, up on the stage. He's going to pray for all of us and ordinate us. Praise you, Jesus. I want all of you to stand up to your feet, even as we are going to dedicate and ordain and bless all of them in the service of God. All of you look very young. We need the youngsters to rise up to touch India for Jesus Christ. Ordination and dedication is an event where you remember this day always in your life. But remember, ordination will not give you the anointing. But you have to wait before God and spend time in prayer, seeking the face of God. Read the Bible and continually commit yourself to serve God. Today is the beginning. Today is not the end. When I was ordained, this is my 47 years serving Jesus. I don't regret even one day. Yeah. I pray in your journey of ministry as evangelist, pastors and assistants within the church, you will always humble yourselves and you will work under your leadership for the glory of God. Like Joshua worked under Moses, you will always recognize the authority above you. I want to read this scripture from 1 Timothy chapter 4,
verses 12 and 13. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and a pure life before God. I'm going to pray for you right now. Jesus, I want you to kneel down. And we are going to pray. Jesus. Pastors, could you please come and lay your hands on them? Some of the pastors you can call. Come and lay hands on these. Oh, when he calls me, I will answer. I will be somewhere working for my God. For I'll be somewhere working, I'll be somewhere working, I'll be somewhere working for my Lord. For I'll be somewhere working, I'll be Rala Rama Sandara Shakarabadi Adala Daraba Rababalaba Rabadala Makamandala Daradalaba. Oh, when he calls, Horibamala Marabakandalaba Urababala Barabadila Babalabaraba Ikamamalama Shandala Bodara Larabadala Bakabarabadala Ikarabada Dalaba Tarandala Indala Mara Manandala Bodara Urik Shika Kabadaraba Kataraba Uttala Barabada Delabadiondoro Ilama Shandala Ikarabadalo Ishe Rekebada Komasanda. Now I dedicate you in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit, for the service of Jesus and for God's kingdom. And everybody shouted, Amen. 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 Give the Lord a clap offering. Hallelujah. Give a good clap offering to our Lord Jesus. Thank you. Yeah, pastors, you can be seated. Evangelists, you can go back to your seats. Thank you so much. Thank you, Lord Jesus. Now we're moving on to the program. Next, I would like to call our beloved Nick Amin, sir, MLA of 49 Constant Boardroom, sir, to come up on the stage and give a vote of thanks. Let us all clap our hands. Praise the Lord. Hallelujah. Aap log khushi hai? To ek bar zor se hallelujah bol dijiye. Hallelujah. Thank you. सबसे पहले मैं प्रभु यीशु को धन्यवाद देता हूँ. शायद आज तक आप सब ने बहुत सुना होगा मेरा नाम, बहुत सारे लोग नहीं देखा होगा या देखा भी होगा. मैं भी मनुष्य हूँ आपका जैसा, मेरे जीवन में भी बहुत सा कमी गति हुआ है और होते रहेगा, परफेक्ट तो नहीं हो सकता. प्रभु, मैं खुशी हूँ प्रभु ने मुझे चुना है और ये आज का सुंदर ये उसके भवन के उद्घाटन में मुझे यहाँ आपका बीच में आने के लिए दिया, वो भी गैलेक्सी ऑफ द गॉड्स सर्वेंट उसका बीच में मुझे खड़ा होकर धन्यवाद देने के लिए जो समय दिया है उसके लिए मैं प्रभु को धन्यवाद और पास्टर सारेज साजिद आपका सारा टीम को भी मैं धन्यवाद करता हूँ. धन्यवाद मैं देने से पहले कुछ जो मौका मिला है तो दो एक मिनट समय लेके मैं आप सबके साथ कुछ शेयर करना चाहता हूँ. ज़्यादा नहीं, आप लोग बोर फील मत कीजिए क्योंकि बहुत लंबा हो गया
मुझे मालूम है आप सबको भूख भी लगा होगा, जैसे हमारा आज का स्पीकर ब्रदर ने बोला है, मिथुन मीत को आप लोग याद कर रहा होगा। मिथुन रेडी है, वो कहीं नहीं जाएगा, आपके लिए है। हाँ, ये ऐसे क्योंकि हमेशा बार बार ऐसा समय नहीं मिलता है हम सबको एक साथ होने के लिए, वो भी प्रभु का नाम में। आज यहाँ जितना भी इकट्ठा हुआ है, आप सब ये नहीं सोचना है कि कोई आपको बुलाया है या आप खुशी से मर्जी से आए, ऐसा तो नहीं है। मेरा जितना मानना है, मेरा विश्वास है मेरे जीवन में, मेरा माँ का गर्भवती से जब से प्रभु ने मुझे चुना है, जब से मुझे मैं प्रभु को जाना है, तब से आज तक का मेरा एक्सपीरियंस ये बोलता है कि ये आपका या हमारा इच्छा से नहीं, बल्कि ये प्रभु का इच्छा से होता है। तो आज आपने देखा कितना हमारा प्रभु महान है और कितना अच्छा है और कितना सुंदर है। बिन देखे इतना सुंदर लगता है, तो उसको जब देखेगा हम लोग कितना सुंदर होगा, वाह, आप सोच भी नहीं सकता। मैं तो हमेशा सपना में देखने की इच्छा करता हूं, होता नहीं है। आप सब सुबह ब्रदर तुबिन का बातें सुन रहा था, ये चर्च कैसे शुरू हुआ है। मेरा ये फैमिली है, मेरा मिसेस का दीदी मुरंग सानिया ब्रदर का बड़ा दीदी है, और ये साजिद का मिसेस नानी, थोड़ा एज हो गया इसलिए भूल देता है नाम को भी, नानी सिस्टर मेरा बहन है, उन दोनों का शादी में भी हम दोनों ही कराए थे। ये प्रभु का मर्जी था, लेकिन इस संसार का गार्जियन में हम दोनों था, या मैं साउथ में जाके हम दोनों शादी करा के आया था। तो प्रभु का यही इच्छा था कि उसका यही प्लान था होगा आज का दिन यहाँ उसका दास साजिद को हमारे बीच में भेजना था, और वो भी अरुणाचल के लिए, अरुणाचल का ब्लेसेड के लिए, खुशी के लिए, खुशी और आनंद के लिए, छुटकारा के लिए, है कि नहीं ना। तो हमारा सोच और प्रभु का सोच बहुत अलग होता है, तो हमारा सोच तो काम होगा नहीं, हमारा सोच तो यही में रह जाएगा, यहाँ शुरू हुआ तो यहाँ रह जाएगा, लेकिन प्रभु का सोच स्वर्ग से शुरू होता है, स्वर्ग में खत्म होगा, उनका जर्नी ही अलग होता है। तो इसलिए ये चर्च, जब ब्रदर तुबिन ने बता रहा था, मैं आई वॉज क्राइंग, मैं रो रहा था, क्योंकि शुरू से मैं अब तक मैं जोड़ा हुआ हूँ, लेकिन मैं अपने आप को, प्रभु मुझे बात कर रहा, तुम कहाँ था, यहाँ ये क्लिप्स में नहीं निकला है, तुम कहाँ था। तो मैं अपना आपको बात कर रहा, तो मैं चिपके बैठा होता तो आज मैं खुद बात किया, मैं चिपके और नहीं बताऊंगा, मैं आगे निकलूंगा। और खास करके यहाँ मैं अभी आपका बीच में खड़ा हूँ, आप लोग ये मत सोचिए कि निक कामिन MLA है इसलिए खड़ा है, ऐसा तोरा भी नहीं है, प्रभु का आगे कुछ भी नहीं है। मैं यहाँ खड़ा हूं तो केवल ही केवल प्रभु का बेटा होने के नाते खड़ा हूं, और यीशु मसीह का उनका मर्जी से मैं खड़ा हूं, मेरा मर्जी नहीं। मैं सोचा भी नहीं था आज का प्रोग्राम में मुझे ये धन्यवाद का बातें देने के लिए मुझे चुनेगा, मैं सोचा भी नहीं था, लेकिन मैं प्रोग्राम में देखा कि मेरा नाम रखा है, और अचानक आपका बीच में भी मुझे फिर वो मफरल भी दे रहा, तो मुझे शर्म लगा, कुछ किया भी नहीं तो मफरल क्यों लूँगा। एक्चुअली मैं ये सब में इंटरेस्ट नहीं होता, मेरा केवल ही एक इंटरेस्ट है, मुझे स्वर्ग जाना है, वो भी पास्टर लोग का कैपेसिटी में वो तो नहीं सकेगा, लेकिन स्वर्ग का दरवाजा को सफा करने वाला मिलने से अच्छा है, बोलकर मैं हमें सब प्रार्थना करते रहता हूँ। आप सब ने भी प्रभु का प्रोग्राम बहुत देखा होगा, लेकिन है ना, हम भी बचपन से सुनते आया, शायद मेरा जन्म होने से पहले 2000 साल पहले से बोलते हैं समय नहीं है, और ऐसा प्रोग्राम आपने बहुत देखा होगा। लेकिन आज का प्रोग्राम ये आप सबको, आप सबका कान को अच्छा लगने के लिए मैं नहीं बोल रहा हूँ, प्रभुदास लोग यहाँ जितना बैठा उनका कान को अच्छा लगने के लिए, ब्रदर साजिद को अच्छा लगने के लिए मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन आज का प्रोग्राम थोड़ा अलग से मुझे लगा, कैसे आपको लगा मुझे मालूम नहीं है। हालेलुया, इतना गर्म है आज सुबह से लेकर अब तक हम लोग बैठा है, किसी को थोड़ा भी खर्च नहीं आ रहा, सब और बेहतेगा लग रहा है, सबको हम ऐसे दिखाई दे रहा है, ठीक है। प्रेज़ द लॉर्ड, ये यही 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 ब्रदर ने प्रीचिंग कर रहा था कि फायर, इसमें अभी फायर है, आप सब ने महसूस किया होगा, हमने महसूस किया, पक्का आप भी महसूस किया है। आज का प्रोग्राम आप और हम सब के लिए ब्लेसेड है, और ये प्रोग्राम को जिन जिन लोगों को इनवाइट किया है,
हम दुख लगता है क्यों नहीं आया, वो लोग बहुत कुछ खो दिया बहुत सा लोगों को बुलाया। तो ऐसे ही होता है मेरा भाई और बहनों, यहाँ जितना भी आज आप सब बैठा है, आप सब छोटा या बड़ा नहीं सोचना है, जो यहाँ का दुनियादारी का जो पैसा वाला है, अमीर वाला है बोलता है, हम सबको क्रिश्चियन आदमी को बोलता है गरीब लोग बैठा हुआ है, जितना भी इस संसार में गरीब होता है वो यीशु का पीछे जाता है बोलता है, और जितना भी बदमाशी होता है चोरी करता है रेप करता है वो यीशु का पीछे में जाता है बोलता है। बहुत से ऐसे, मैं ट्राइब का नाम नहीं लूंगा, रोगों का नाम नहीं लूंगा, ऐसे हमें बोला जाता है, लेकिन आप और हमको मालूम है कि हम कितना अच्छा और कितना सुंदर लोग हैं। हजारों करोड़ों करोड़ों अनगिनत लोगों में से आप और हमको आज चुन के लेके आया है कि नहीं ना। आज का यही समय आपका कितना भाई बहन लोग, मेरा बेटा भी आज नहीं आया, हमको दुख लग रहा है, कितना लोग ये दुनियादारी में खुशी में मर्जी में डांस में क्या में वो में ये में खुशियां में मना रहा है, कितना दुख का बात है, लेकिन आप हम सब कितना खुशी का बात है, आप उनमें से चुन के हमें आज यहाँ लेके आया और हमें एक साथ आज प्रभु को प्रेज करने के लिए हमें दिया, और ये इतना सुंदर समय दिया वो भी इतना प्रभुदास के लोगों के बीच में। मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, सुबह से मैं जो ये कार्ड में देखा मेरा नाम था, मेरा मिसेस बोल रहा था प्रोग्राम का सही मूल धन्यवाद में होता है, धन्यवाद का जो बोलना उसमें होता है, बोला आप अच्छा से बोलना है, हम बोले अच्छा से बोलेगा, फिर इधर उधर करके अच्छा से बोलना है, 100 times जैसे बोला हमको अच्छा से बोलना है बोलकर मेरा जो बोलना था वो भी खत्म हो गया। हम जो प्रोग्राम को मिला था तो कुछ तो बोलूंगा, मैं सोच रहा था क्या बोलूंगा दिल में सोच रहा था, लेकिन ये 100 times बोल के जो मैं सोचा तो वो भी खत्म हो गया। अभी जो बोलिए नया चीज है, पवित्र आत्मा का द्वारा आपको हम बात कर रहा है, आप हमको विश्वास कीजिए, मेरा मिसेस विटनेस है, अभी भी यहाँ उतार नहीं ये दिया हमको, हम बोला ये मुझे क्यों दिया, ये ब्रदर ने हमको दिया है, हम दे रहे किसके लिए, बोला मैडम दिया हम क्या बोले इसको देखो बोलता, यहां तो कुछ आ ही नहीं है, यहां सिर्फ लिखा है बोथ ऑफ थैंक्स देगा नीह कामिन ऑनरेबल एमएलए, हम बोले अरे ये सुबह से सुनकर अभी भी बोल रहे हैं। तो जो भी है मैं मेरा मिसेस को मैं आप सबका बीच में विटनेस में धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि अपना पत्नी तो हमेशा अपना पति को अच्छा में दिखना चाहता है, एक नंबर में दिखना चाहता है, जैसे प्रभु चाहता है ऐसे अपना पति, इसके लिए मैं मेरा पत्नी को भी धन्यवाद देता हूँ, जो भी हो आप अच्छा किया है मुझे, क्योंकि आप सबको मालूम है हम एमएलए है, हम ये संसार में पॉलिटिक्स को गंदा बोलता है, लेकिन मैं बोलता हूँ पॉलिटिक्स जैसा शुद्ध काम तो है ही नहीं, आप अगर हर चीज को गंदा चाहने करना चाहेगा तो ये प्रभु का दिन भी गंदा होगा, ये आपका चाहने से होता है, बाइबल में भी हम देखा है ना जेनेसिस से लेके लास्ट तक, उसमें भी देखा है सिर्फ पॉलिटिक्स ही, शुरू से लेकर अंत तक पॉलिटिक्स है, प्रभु और शैतान में, अच्छाई और खराब में है कि नहीं ना, ये तो मैंने यही देखा, जो अच्छा में होगा तो आप स्वर्ग जाएगा विश्वास में रहेगा, गलत रहेगा तो यही रह जाएगा नरक में चला जाएगा, तो पॉलिटिक्स ये संसार का पॉलिटिक्स अच्छा है, पॉलिटिशियन है तो अच्छा होगा, इसी से देश बनेगा, इसी से देश में शांति रहेगा, इसी से समाज में शांति रहेगा। मेरा ये 3rd time टेन्योर है एमएलए का, मेरा 3rd time एमएलए में टेन्योर में जितना गलती किया मुझे याद नहीं है, क्योंकि आदमी है हो जाता है, लेकिन मैंने कोशिश किया है, ये जो डेवलपमेंट को मैं सबको बताता हूँ ये तो होते रहेगा, मैं रहूं या कोई रहे या आओ या नहीं आए, करना तो है, कम बेसी होगा लेकिन होगा, लेकिन मैंने बोला जो असली डेवलपमेंट क्या करना प्रभु हमें क्या बताया, वो है हमारा समाज में जिन जिन लोगों को रेस्पॉन्सिबिलिटीज दिया है उन सब का माता पिता बनना है, उसका एक अच्छा दोस्त बनना है, और एरिया को देश को प्रदेश को शांति बनाए रखना है, प्रोटेक्शन दे के रखना है, ये मैंने कोशिश किया। परिवार में भी बहुत सा तूता पोता होता है, ऊपर से बोलने में परिवार है लेकिन अंदर से मेल नहीं है, मैंने कोशिश किया उसको, जहाँ भी रखा मैंने कोशिश किया। अभी आपके लिए भी आश्चर्य होगा, मैं तो निशी लड़का लोअर सुबनसिरी से है, अरुणाचल में निशी नाम बोलने से सब गिन करता और डरता है, लेकिन प्रभु ने उसका वचन को पूरा किया मेरे जीवन में, मैं सपना में भी नहीं था, मेरे मिसेस बेटा उनका द्वारा मुझे चांगलांग में तगिन ट्राइब का बीच में भेज दो, उधर एमएलए बना दिया। आप मालूम है प्रभु बोला है जहां तुम सोचा नहीं है उधर मैं तुम्हें खड़ा करूंगा और तुम्हारा किंगडम खड़ा करूंगा, बोला मैंने
प्रभु का आशीष को पाया, इसलिए महसूस, इसलिए थोड़ा बहुत शेयर किया। सॉरी मैं और ज़्यादा नहीं लूँगा, धन्यवाद में मैं आता हूँ। सबसे पहले तो प्रभु को मैं धन्यवाद फिर से देता हूँ। और आज हमारा बीच में जितना सुंदर से इतना सात समुंदर पार करके मेरा ब्रदर रेवरेंड पोल तंख्या आप यहाँ अरुणाचल में आया है, उसके लिए मैं तहे दिल से मेरे परिवार के लिए और अरुणाचल का गवर्नमेंट का ओर से आपको मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ और इन्वाइट करता हूँ। और आपको यीशु का नाम से आपको मैं ब्लेस करता हूँ, आपका मिनिस्ट्री और भी इससे भी 100 गुना बढ़कर आगे बढ़े। ये मेरा अरुणाचल का लोगों का अरुणाचल का गवर्नमेंट से आपको ब्लेसिंग्स है और आपको धन्यवाद देता हूँ। साथ में आज का आया हुआ पास्टर सनी तंगिया बस, हाँ क्योंकि मेरे लिए नया है हमारा ये ट्रैवल का, ये हम लोग थोड़ा शॉर्ट होता है ट्रैवल आदमी का जीवा भी थोड़ा शॉर्ट है, थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ता है नया नाम है इसलिए मेरे लिए थोड़ा सा गड़बड़ है, उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ। पास्टर ब्रदर पास्टर समी तंगिया आपको भी मैं वेलकम करता हूँ अरुणाचल में, और आपने आपका मार्गदर्शन दिया है और आज का ये यहाँ आपने आके हम सबको आशीषित किया है, प्रभु का प्रेजेंस को आपने दिया है, आपको भी मैं वेलकम करता और धन्यवाद देता हूँ। और आप जहाँ भी जाएगा वहाँ में ऐसे ही आज जिस प्रकार से आपने आज हमें प्यार दिया है, प्रभु को वचन बताया है, आपका आवाज़ सुंदर आवाज़ को सुनने के लिए दिया है, ऐसे जहाँ भी जाएगा उससे भी बढ़कर आप आवाज़ लोगों को प्यार बताएगा, प्रभु का नाम से मैं विश्वास करता हूँ। आशुतोष चाप्रो, ब्रदर आशुतोष चाप्रो आपको भी वेलकम करता हूँ। मैं सुबह जब आपने गाड़ी से उतरा आपको देख के मैं एकदम भर गया, मैं प्रभु को धन्यवाद दिया, इतना हत्ता कत्ता ब्रदर आपने भेजा है ना, आपको देख के मैं खुश हो गया, सब लोगों ने ब्रदर को खुश किया होगा, इसलिए आप धन्यवाद ताली मार दीजिए, क्योंकि आपका ये शरीर ही लोगों को ताकत देता है। लोग आपको क्या बोलता मुझे मालूम नहीं, लेकिन मैं आपको दिल से बोलता हूँ, आपको जब देखा तो मैं शांति लगा, मुझे एकदम अच्छा लगा, और ऐसे ही सब लोगों को प्रेसेंट हुआ है और प्रभु का प्रेजेंस आपका साथ आया है, मैं आपको भी धन्यवाद देता हूँ और वेलकम करता हूँ। और मोजेस पीके, ब्रदर मोजेस पीके मासी पीके, हाँ जो भी हो मैं बोल नहीं पाने से भी आपका नाम स्वर्ग में क्लियर है प्रभु का घर में स्वर्ग में आपका नाम एकदम क्लियर है। आप हमको माफी चाहता हूँ क्योंकि मैंने बोल चुका है, माफी भी मांगा है क्योंकि मेरा जीवा थोड़ा सा शॉर्ट है तो हो जाता है ना, तो ये भी एक आपका जीवन में एक यादगार रह जाएगा। अरुणाचल में एक ब्रदर मिला था वो भी MLA लोगों का चुना हुआ मिला था, मेरा नाम भी नहीं बोल सका ये भी एक हम सब के लिए यादगार होगा। और आपको भी वेलकम करता और धन्यवाद देता हूँ, प्रभु आपका साथ हमेशा रहे, ऐसे ही प्रभु आपको यूज करे। और मोरिस पीके ना, मोरिस पीके नेल जो भी हो मैं और गलत नहीं बोलूंगा शायद प्रभु का यही इच्छा था हमको बोथ ऑफ थैंक्स देना है और नाम लेने नहीं सकना है और आप लोग हंसते रहना है। आप जब हंसता है ना हमको अच्छा लगता है, हम सोचा है बहुत अच्छा बोला होगा लेकिन गलती में भी हंसने से बोलने से लोगों को खुश करना है ना, आपको शांति देना है, गलत बोल के भी आपको शांति दिया तो ये भी प्रीचिंग है। हालेलुया। तो साथ में जितना भी ये जो RVM का जो टीम है, पास्टर सर आपका मिसेस नानी उनका जितना भी यंग ग्रुप है, सही में ब्रदर तुविन जब शुरुआत से हम जोड़ा हुआ है, हम जानता है ये लोग कैसे शुरू हुआ था, तो आपका साथ जितना भी जो आप सबको भी मेरा भाई बहन आप सबको मैं दिल से तहे दिल से धन्यवाद देता और ब्लेस करता हूँ। और आज यहाँ मैं आप सबको ये पास्टर और इवेंजलिस्ट के लिए चुना है, वैसे इसमें भी एक है, मैंने बहुत अटेंड किया, देखता है जो भी होता है तो मैं पास्टर लोगों को बताता हूँ, आप लोग चुना हुआ लोग है, हंसी से आना है, शायद क्या तकलीफ है मुझे मालूम नहीं है, लेकिन आज का पास्टर इवेंजलिस्ट आपने चुना है, सब लोग पूल का जैसे खेल रहा है नया से ना,
मैं तो बोलता सब पास्टर लोग ऐसे पूल का जैसा हमेशा खेलना, क्योंकि आप लोग एग्जाम्पलरी होगा और आपको देखकर ही हम लोग भी स्वर्ग जाने के लिए तमन्ना रहता है। मेरा लाइफ में ब्रदर, ये फिलिपोस ब्रदर बहता है, आज हम दोनों का दोस्ती शायद 25 साल ज्यादा हो गया। हाँ, शुरू से जैसे ये लड़का को देखा, अभी भी ऐसा ही बराबर हुआ ही नहीं, अभी बुढ़ा हो गया। ना उसका चेहरा में कमी गति हुआ, ना आवाज में कमी गति हुआ, ना ताकत में कमी गति हुआ, ना इंटरेस्ट में, माने कुछ में भी उल्टा बरके गया। यही है प्रभु का अनोखा प्यार। आपको भी मैं ब्लेस फील करता हूँ। आज का ये जो इनॉग्रेशन फंक्शन में आपने आया, ये भी एक बहुत बड़ा प्रभु का इच्छा है और ये ब्लेसिंग्स है। तो साथ में जितना पास्टर लोग आया, आज जितना भाई बहन आया है, आप सबको मैं बधाई देता हूँ। आज का दिन यहाँ आप यहाँ आके आपने लॉस नहीं किया है, लेकिन आपने जो यहाँ आया है, जब आप सब कुछ प्रभु आपको बुलाया, ये दुनियादारी का मोह माया को छोड़ के जब आप आया, इतना गर्म में पसीना पैक पैक कर पसीना निकल रहा, वो भी याद नहीं, आप इतना अच्छा सुंदर और दिल से बैठा है, उसको यहाँ जो आपको आज आज विटनेस किया है, उसको अपना दिल में जगाना है, फायर ना, फायर को जलने देना है। और यहाँ जितना लोग आए, एक एक को भी पकड़ेगा तो अरुणाचल से हाई स्वर्ग में जाएगा, ये मैं विश्वास करता हूँ। क्योंकि हमारा स्पेशली हमारा ट्रैवल में ना, ट्रैवल हम लोग थोड़ा शॉर्ट साइटेडनेस होता है, क्योंकि दिल का सपा है, जल्दी गुस्सा होता है, जल्दी पाप भी करता है, तो पेशेंस को हम लोग को जगाना पड़ेगा। और ख़ास करके ये RBMT में जितना भी यंग ग्रुप लोग है, आपसे मैं शारीरिक नहीं होने से भी प्रार्थना में जोड़ा रहता हूँ, और मैं आपका और फेसबुक में देखता रहता हूँ, क्योंकि सुबह होने से भी आप लोग को, ये यंग लड़का लोग को, आप लोग को देख के मैं खुशी होता है। सुबह आपसे शुरू होता है और शाम भी आपसे ही शुरू होता है, क्योंकि कभी कभी मेरे बिजी है, मेरा सब्जेक्ट अलग है, आपका साथ जोड़ने नहीं सकता है, लेकिन ये नहीं सोचना है कि बड़ा भाई जो आपका साथ नहीं, हमेशा आपका साथ है और प्रार्थना में भी है। तो इन्हीं शब्दों के साथ में फिर भी मेरा धन्यवाद का जो समय में कुछ गलती हो गया या किसी को भी ऊँच नाम चूत गया हो, सभी को माफ़ी मांगता हूँ, क्योंकि मैं आपका नाम नहीं लेने से प्रभु आपको चुना है और स्वर्गराज में आपका नाम ऑलरेडी लिख चुका है। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू ऑनरेबल MLA निक कमिंस। एंड फाइनली हम लोग अपना लास्ट एंडिंग हमारा इस प्रोग्राम में आ चुका है। राइट नाउ हमारा बीच में हमारा, हम चाहते हैं आप सभी लोग खड़े हो जाए, हमारा स्पिरिचुअल फादर, आवर स्पिरिचुअल फादर, आवर मैन ऑफ गॉड, द एंजल ऑफ द हाउस, हमारा रेवरेंड पास्टर साजिद थॉमस, वो आएगा और हम सभी को एक लास्ट बेनिडिक्शन प्रार्थना कर देगा। हम चाहते हैं यस, सभी लोग आंखें बंद करके हमारे पास से प्रार्थना में लीड करें। थैंक यू लॉर्ड जीसस, धन्यवाद। Let us close our eyes. सभी लोग आंखें बंद करेंगे। We are in the presence of God. आप और हम परमेश्वर की उपस्थिति में आए हैं। His Shekinah glory filling in this place. उसका महिमा, सेकाइना महिमा हमारा बीच में भर गया। ना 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 शियांता ला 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 शियांते ले। अरे माना ला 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 शियांत शुला। Thank you Jesus for your faithfulness. प्रभु यीशु आपको हम धन्यवाद करते हैं आपका विश्वास योग्यता के लिए। Thank you for your abundance of grace. प्रभु आपका बहुताय अनुग्रह के लिए हम धन्यवाद करता है। थैंक यू फॉर योर गुडनेस एंड मर्सी। प्रभु आपका अच्छाई करुणा के लिए हम धन्यवाद करता है। यू ब्रॉट द माइटी मैन एंड सर्वेंट्स ऑफ गॉड फ्रॉम डिफरेंट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड इन दिस प्लेस टुडे। प्रभु जी आपने अपना दासों को प्रभु अलग अलग देशों से, दूर दूर देश, दूर दूर जगहों से हमारा बीच में लेकर आए हमें आशीष करने के लिए। स्पेशली यू ब्रॉट मैन ऑफ गॉड रेवरेंड पॉल थंगे एंड His team in this place. परमेश्वर especially आपने अपना दास को Reverend Paul Thangi और उनका पूरा team को इस जगह पर लेकर आया। So Lord, we believe Thy mighty fire. Yes. Yes, it has transformed to. Amen. Transferred to this young generation. Amen. Amen. Over this Arunachal Pradesh. Amen. और परमेश्वर हम विश्वास करता है वो आग, तेरा स्वर्गीय आग हमारा हमारा अरुणाचल में और हमारा यंग पीरी में ट्रांसफर हो गया है बोलकर। I can see many many young people carrying the revival fire in your hands. Amen. हमारा प्रभु का दास देख सकता है बहुत सारे लोग आप परमेश्वर का रिवाइवल फायर को अपने हाथों पे अपने दिलों में लेते हुए जा रहा है। Amen. Today onwards we going to see the mighty move of the Holy Spirit wherever the children of God goes. और आज के बाद हर जगह जहां पर भी प्रभु का आप लोग जाएगा परमेश्वर का जागृति को देखने वाला है। So
your horn, amen. Lord, you brought thy servant. They came with the sacrificial way here. We believe, Lord Jesus, what they have, they already impart over, amen, Arunachal Pradesh, yes, and Northeast. Amen. Let it manifest coming days with the full glory of God. परमेश्वर विश्वास करता है उन लोग इतना अपने आप को त्याग करते हुए इस जगह पे आया, जो भी आप उनका दिल और उनकी अभिषेक जो आप दिया है प्रभु, उसको आपने इम्पार्ट कराया है अरुणाचल और नोटिस में, एक बड़ा कुछ आप करने वाला, धन्यवाद उसके लिए। लॉर्ड यू ब्रॉट दाई अपोस्टल, दाई सन अपोस्टल मार्टिन पीके ऑल द वे फ्रॉम साउथ अफ्रीका। और परमेश्वर आपने अपना बेटा अपोस्टल मार्टिन पीके को बहुत साउथ अफ्रीका से यहाँ लेकर आया। लॉर्ड थैंक यू फॉर यू ओपन द रिलम ऑफ ग्लोरी इन दिस प्लेस। परमेश्वर आपका हम धन्यवाद करते हैं, महिमा का रलम को तूने खोल दिया इस जगह पर। वी गोइंग टू सी सुपरनैचुरल मिरेकल, सुपरनैचुरल वर्क्स, सुपरनैचुरल पावर ऑफ होली स्पिरिट। आमीन। आलोकित चमत्कार, आलोकित सामर्थ्य पवित्र आत्मा की ओर से हम लोग देखने वाला इस जगह पे। Lord, we bless every man of God and woman of God in this place. Parmeshwar jitna bhi das dasi hai sabhi ko maasis karta hai is jagah mein. Amen. Especially we praying for amen our senior pastor, amen Philippos and family and all other pastors. Parmeshwar hum hamara senior pastor Philippos, unka parivar aur jitna bhi prabhu ka das dasi aaya hai sabhi ke liye prarthana karte hain. And those who are here, Lord, touch everyone today. Aur Parmeshwar jo bhi aaj hamare sath attend kiya, hum prarthana karte hain Yeshu ke naam se sabhi ko aaj chhuiye. Let them experience you, Jesus. Parmeshwar unhe aapko anubhav karne dijiye. Let them stand for Jesus. Yeshu aapke liye khada karne dijiye in dino. Because you going to come very soon. Kyunki tu bahut jaldi aane वाला है हमारा प्रभु। Before you are coming, तेरा आने से पहले यीशुआ। Yes, a generation need to arise with the fire. एक पीढ़ी खड़ा होना है तेरा आग के साथ। Yes, Lord, we have the fire. प्रभु वो आग को तूने दिया, धन्यवाद। Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for every goodness and mercy. परमेश्वर हर एक अच्छाई करुणा के लिए धन्यवाद करता है। Lord, we praying for the food which you going to serve. प्रभु जी इसके बाद जो खाना पीना हमें दिया जाएगा उनके लिए हम प्रार्थना करता है। Those who provide and prepared, bless them. जिसने भी बनाया, जिसने भी दिया, उन सभी को आशीष कर। Strengthen and nourish our body through food. प्रभु हमारा शरीर को हेल्थ दीजिए, स्वास्थ्य दीजिए उस खाना के द्वारा। In Jesus name we pray. यीशु के नाम से हम प्रार्थना करते हैं। Love of our Father. पिता का प्रेम। And the grace of our Lord Jesus Christ. प्रभु यीशु का अनुग्रह। And holy fellowship and communion of the Holy Spirit with us forever and ever. Amen. पवित्र आत्मा का धन्य संगति हमारे साथ हमेशा हमेशा रहे। एक साथ सभी बोले आमीन। Lift up your hand and say hallelujah. सभी हाथ उठाकर बोले हालेलुया। Hallelujah! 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 Fire! Fire! Hallelujah! Wow! Thank you, Reverend Paul. Thank you and team. It's yes. For us, it's a great privilege. Yes. Amen. Yeah, we didn't. Yes. We're not able to believe, but God done. Amen. This is the just the beginning. Amen. I believe you're going to come again here. Yes. You're going to stay with us. Amen. We want to see revival. Amen. ये प्रभु का दास। आज जाने से पहले एक अनाउंसमेंट हम लोगों को बता देगा। अभी हमारा रिसेप्शन नीचे में है। हमारा जितना भी आप देख रहे हैं लड़का लोग, जो लड़का या लड़की जो काला पहना है वो हमारा वॉलंटियर्स है, और जिसका भी ऊपर में व्हाइट और नीचे में ग्रे है वो भी हमारा यूथ से है। आप उनके साथ बातें कर सकता है। वो हमारा आरबीएम का यूथ लुक है, जिसको लाइफ को परमिशन ने छुआ है, ऊपर में व्हाइट नीचे ग्रे वाला, एंड जितना भी ब्लैक है सब हमारा वॉलंटियर्स है। गॉड ब्लेस यू। और ये चमत्कार है, पास्टर कह रहा है कि प्रभु का दास उधर में आया, परमेश्वर बड़ा कार्य किया है। आर यू ब्लेस्ड। एंड मैन ऑफ गॉड अपोस्टल मार्टिन पीके, he's not a normal person. Yeah. He's ministering with Pastor Chris and Benny Hinn. Amen. God brought him here. Amen. Apostle to minister Martin, for us. Apostle Martin PKB, aisa nahi hai. Woh Pastor Benny Hinn, Pastor Chris, even Pastor John Anosa ki jo aap log dekh rahe ho, un sabhi ko worship lead kara hai unka church mein, unke saath ministry kiya. Parmeshwar dekho, uska anugrah, uska karuna dekho, aaj hamara beech mein bheja itna dur se. Yeah, coming 3 days, he will be with us tomorrow, day after tomorrow and Sunday. और आने वाला कल, परसों और नरसों 3 दिन वो हमारे साथ में रहेगा इसी चर्च हॉल में, न्यू मैन कॉन्फ्रेंस बोल के। यहाँ पे प्रभु का वचन शेयर किया जाएगा, आराधना करेगा। आप सभी लोगों को हम लोग इनवाइट करते हैं। या दिस इज गोइंग टू ग्लोरियस। ये और महिमा में भरने वाला है। डू यू वांट कैच द फायर? यस पास्टर। डू यू वांट कैच द फायर? यस। क्या आपको आग चाहिए प्रभु? हालेलुया। हालेलुया। गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू। परमेश्वर सभी को आशीष।